So after 2 or 3 o'clock, I'll go for lunch, I'll go for a film. I'll do dinner also today, I'll have pizza. I've been on a diet, but I'll have pizza today. That's the plan. Quiet birthday. Diwali, not much actually. Tomorrow we'll be prepping for a shoot that I have day after. And I have a couple of shoots, like small shoots tomorrow. So that's it, yeah, it's going to be a working Diwali, so not much. Crackers, crackers, I don't do. So that's not going to happen. Aditi, hi. Happy Diwali and a very happy birthday. Thank you. You know, knowing you, don't you think this is the cleanest birthday ever that you've got no cake smashed on your face? वो सिर्फ अभी है, I don't know कि रात तक क्या होने वाला है, वो होने वाला है, ओके होने वाला है, हाँ? हेलो ऑब्वियसली इवन इन द फिल्म इट्स माय बर्थडे एंड यू नो रणवीर इज सिंगिंग फॉर मी सो डेफिनेटली आई होप दैट दिस सॉन्ग बिकम्स लाइक अ बर्थडे सॉन्ग फॉर पीपल क्योंकि हमारा हमने आज तक वो एक बर्थडे सॉन्ग आया था उसके बाद वी नॉट मेड सो आई होप दैट सॉन्ग रियली बिकम्स बिग सो या आई विल एंड द वाइल्डेस्ट बर्थडे आई हैड यार आई हैड सम क्रेजी बर्थडेज लाइक इन इंग्लैंड व्हेन आई वाज देयर वहाँ पे तो एवरीबडी इज क्रेजी सो स्मैशिंग एग्स एंड टमाटोज एंड केक एंड उनको जो हाथ में मिलता है दे आर डूइंग सो इट्स क्रेजी बट एवरी ईयर हैज बीन मैड लास्ट 2-3 ईयर्स आई हैव बीन वर्किंग बट दिस ईयर विल नॉट बी सो मैड विल बी क्वाइट And sophisticated like me. Hi, Pariniti. Hi. Hi. First of all, wish you a very happy birthday. Thank you. How was it shooting for this song with Ranveer? Because the song looks lovely and, you know, sexy it looks. So how was it shooting for the song? Are you asking about birthday or Sajde? Sajde. So yeah, so I was coming to Sajde next. Sajde, like I said, is one of my favorite songs ever. And also I really felt like a heroine, you know, when I shot for this song because everything was slow motion and beautiful. Even though we've gone for a winter look in the film, you know, I'm wearing coats and boots and all instead of a sari or, you know, instead of a typical YRF heroine. But it was lovely because every day we would go to these beautiful locations, the lake, one bed in the middle of the rocks. And just, you know, just beautiful, melodious, hero is singing for the heroine. So it was really a very heroine-like experience. That's what I can say. And I was constantly singing the song all the time on set. So it was lovely. It was beautiful. You liked it? Thank you. Hi, Pariniti. Yeah, hi. Oh, he's looking hot, I think. I think very few people, very few men look hot when they are bald. But Ranveer is definitely looking hot. I told him also, I was like, wow. Like, when I saw him first time, after he shaved his head, I was like, beautiful. He's looking awesome. And I've seen a couple of stills from Bajirao also. It's fantastic. I think it's going to be like one of his best films. I'm very excited actually for Bajirao. Hi, Pranil. Hi. Jacket Sisodia from Makrana Mehta. Hi. इस फिल्म में आप किसका दिल किल करती हो? हाँ, रणवीर का ऑब्वियसली क्योंकि द लव स्टोरी इज बिटवीन रणवीर एंड मी लेकिन आई डोंट थिंक मैं उसका दिल किल करती हूँ आई थिंक किल दिल का इसलिए यूज़ किया गया है क्योंकि इट इज़ द लव स्टोरी ऑफ दिस गाय जो आपने प्रोमोज में देखा है वो गन्स चलाता है लोगों को मारता है सो ही इज़ दैट काइंड ऑफ अ गाय एंड वैसी उसकी लाइफ है एंड कैसे वो इस लड़की से मिलती है मिलता है जो बिल्कुल अलग है उसकी लाइफ से यू नो शी इज़ वेरी पॉश एंड शी इज़ यू नो दिस वेरी वेरी सोफिस्टिकेटेड रिच गर्ल एंड उससे मिलता है एंड उसका दिल को क्या होता है दैट इज़ द स्टोरी सो मैं उसको किल नहीं कर रही हूँ बट है दिल का एक एंगल है दैट्स वाई इट्स किल स्लैश दिल इट्स नॉट किलिंग द दिल Yeah. Hi. How are you? Very well, thank you. ये जो भी आपने अपनी फिल्म के बारे में बताया ये टाइटल रियल लाइफ में कितना जाता है आप पे कभी काम किए कितने लोगों का दिल किल किया है आपने हाँ यार एक दो बारी तो हुआ है हाँ एक दो बारी हुआ है ऑब्वियसली आपके रिलेशनशिप्स जब आप बड़े होते हैं आपके रिलेशनशिप्स होते हैं एंड ऑब्वियसली राइट नाउ आई एम सिंगल सो ऑब्वियसली दे हैव नॉट वर्कड आउट तो आई एम श्योर कुछ दिल किल भी हुए लेकिन मेरे भी हुए हैं सो टिट फॉर टैट मिंगल होने का इरादा कब है
मेरा तो काफ़ी सालों से इरादा चल रहा है लेकिन उसका कुछ फ्रूट नहीं निकल रहा है क्योंकि ऑब्वियसली वी आर ओनली मीटिंग द पीपल वी आर वर्किंग विद एंड उनके लिए मुझे ऐसी कोई फीलिंग्स हुई नहीं है सो आई एम वेटिंग टू मीट समबडी इंटरेस्टिंग या रियली वेटिंग ऑल द बेस्ट थैंक यू शी सेड इट लाइक ऑल द बेस्ट होगा नहीं तुम्हारा कुछ ठीक है सुन ली तुम्हारी बात This year only I want. This is my birthday wish. So this is the announcement. All cameras are rolling. Oh, you want a special bite so that you can carry it? Yes. So Parinidhi's birthday wish is that she wants to find a boy this year. Please carry it. Spread the message. Parinidhi ka firmware. You know, you guys really need to improve your headlines. That's the special piece. I never spoke about a swayamvar. I said I would like to find somebody. Parinidhi, hi Saki. Hi. First of all, happy birthday. Thank you. We're seeing you in a completely different avatar in this particular film because all your past films, you've been wearing traditional, more or less traditional clothes. You've played very rooted characters, you know, very ethnic characters. This is completely different, you know. You've got that cleavage play going on over there. You've got really stylish clothes. So can you tell us a little bit about how the transition has been and how is this character very different? Yeah, actually, that was one of the most interesting aspects for me because even though I've done Hasi Toh Fasi and Ladies vs. Ricky Bell, which were Western, I guess they did not make the impression of playing a Western girl. You know, abhi bhi log samajhte hain ki I've only done small town characters. So I realized that you really need to go out there and do an out and out character to make that impression on you guys. So from that I learned my lesson and I realized that okay I need to do something like this just because I was also I think wanted to see a new version of me you know off screen I'm always in jeans and I try and wear clothes that I like but on screen I've done these small town roles should they see Dawat Ishak Zade and Hasi Toh Fasi was a very quirky role so it wasn't really about the glamour you know so this yes definitely is it's not glamorous like I'm not wearing a bikini or I'm not wearing like short clothes or doing body shorts and all is not there. But it's Western cool. So Aki has styled me and Shad sir of course has a big part to play in that. To just kind of take out this side of me that is off screen a little bit, you know. Just I like wearing nice clothes. So we've tried to do that on screen. Also it goes with my character because I play this really, really rich, well-to-do, very posh and sophisticated girl. So I think you will, I think and hope that you will see a different side of me in this film. Parinidhi, now that you've said this, I want to ask you, when will the transition to a bikini be? When I have the body for it. When I'm very, very fit and I'm looking like absolutely in my best shape, that's the day I'll wear it. Right now, I don't think I should because I'm not my fittest. I'm getting there, but I've not gotten there. Hello Parinidhi, happy birthday. Thank you. Thank you. और अभी भी आप बहुत माशाल्लाह अच्छी लग रही हैं। Thanks. Birthday glow, I guess. हाँ यार birthday. Parinidhi क्योंकि मौका song launch का है और movie के और भी songs release होंगे। जी। क्या हम Parinidhi को सुनेंगे गाते हुए? हाँ यार ये मुझे करना है ये भी मेरी birthday wish है that I get a great offer to sing some really nice song somewhere. Because I have been asked a couple of times ke aap gaiye lekin they haven't been the songs that I really wanted to sing. So I hope I get a great offer and I really do want to sing because singing is my first love. So I really want to sing. I'm dying to do that. I'll do it this year. So abhi hamare liye aap agar thoda gungunaoge. मैं हर प्रेस कॉन्फ्रेंस में गाती तो अभी ये लोग सब बोर हो गए नहीं हम लोग बिल्कुल बोर है ना बोर हर इंटरव्यू में मैं गाती हूँ कह रहे हैं हाँ यार मत गाओ आज मत गाओ चलिए ठीक है थैंक यू ओके Parinidhi हाय थैंक यू मैम उनकी तरह मुझे सॉन्ग में नहीं किया गया है इस सॉन्ग में मतलब आजकल तो वायरफ बहुत अलग अलग किस्म की फिल्में बना रहा है यू नो राइट फ्रॉम चाहे वो धूम हो या वो दावत हो या वो इशक ज़ादे हो ये सब एक ही कंपनी में से आए हैं तो ऑब्वियसली आदि इज मेकिंग डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म
लेकिन जो यश जी के टाइम के हीरोइंस थी यू नो वो होती थी स्विट्जरलैंड में साड़ियों में, वो जो शिफॉन साड़ी वाली जो चीज़ है वो यहीं से आई है. सो उस वे में मैं बोल रही थी कि वो आई गेस एक लव सॉन्ग के साथ आप हमेशा सोचते हैं कि कोई स्लो मोशन शॉट होगा और एक हीरोइन होगी एक माउंटेन पे, तो वो नहीं है यहाँ पे. दैट्स व्हाट आई मीन, दैट्स व्हाट आई मीन कि आई एम नॉट इन अ शिफॉन साड़ी. ओके परिणीति हाय, पहले तो हैप्पी बर्थडे. तुम लोगों को पता है मैं क्यों हंस रही हूँ, क्या पूछने वाले तुम? कुछ भी नहीं, आज आपका बर्थडे है तो सिर्फ कुछ भी नहीं, बस बर्थडे विश करना है आपको, सिर्फ बर्थडे विश करना है. और कुछ याद है आपको कि आज का सबसे पहला विश किसने किया आपको? सबसे पहला विश ऑब्वियसली कल रात 12 बजे हुआ, माय मॉम कॉल्ड मी, मेरा भाई आया हुआ है तो वो था, एंड मेरी टीम के काफ़ी लोग थे जिन्होंने मुझे फ़ोन किया 12 बजे. So it was them, yeah. No interesting name. I know you want an interesting name, but वो आज सुबह से हुआ है, वो जो नाम है वो आज हुआ है रात को 12 बजे. यार ऑल माई फ्रेंड्स ना और स्टॉप इट, सब दिस बिहेवियर. ओके एज एन एक्टर आपसे जानना चाहेंगे कि जब एक एक्टर की बहुत बड़ी फिल्म आती है, बड़े बैनर की फिल्म होती है, बट वो फिल्म जितनी एक्सपेक्टेशन होती है वो फिल्म उतनी बॉक्स ऑफिस पर उतना धमाल नहीं कर पाती है, तो एज एन एक्टर परिणीति को क्या कुछ फीलिंग होती है? क्या मैं उस फिल्म में हूँ? जी श्योर मैं हूँ. सो मेरी फिल्म जब नहीं करती जी बिल्कुल. हाँ सॉरी आई डिडंट अंडरस्टैंड, यही ना कि अगर मेरी फिल्म ना करे, राइट? दैट्स द क्वेश्चन. और किसी और की एज एन एक्टर आपकी फिल्म, क्योंकि अलग अलग है. अगर वो मेरी फिल्म है वो अलग फीलिंग होती है, और अगर वो किसी और की फिल्म है वो अलग फीलिंग होती है. तो मैं दोनों बता देती हूँ. अगर मेरी फिल्म है और मेरी कोई बहुत बड़ी फिल्म आ रही है जिससे मुझे एक्सपेक्टेशन है, मुझे लगता है कि वो अच्छा करेगी और मुझे यू नो चाहिए कि वो बहुत बड़ी हिट हो, एंड वो नहीं होती, वो एक्चुअली बहुत ईजी होता है एक्सेप्ट करना. क्योंकि आप जब फिल्म बना रहे होते हैं आप रियलाइज़ करते हैं कि या तो ये चलेगी या नहीं चलेगी. तो जब नहीं चलता आपको यही लगता है कि यार बहुत सारी मेहनत की थी वो वेस्ट हो गई. लेकिन आई थिंक उससे सीखना बहुत ज़रूरी है कि यू नो व्हाट इज़ नॉट वर्किंग, व्हाट शुड यू डू नेक्स्ट, तो उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट. दूसरी फिल्मों के लिए आप ऑडियंस की तरह जाते हैं देखने, और अगर आपको फिल्म पसंद ना आए और वो अच्छा ना करे तो यू अंडरस्टैंड कि यार मुझे भी अच्छी नहीं लगी थी. सो इट्स अ वेरी वियर्ड फीलिंग, आई डोंट रियली हैव अ क्लियर आंसर फॉर इट. तो कुछ गुस्सा आता है कि जब हमारी फिल्में नहीं चलती हैं और आपके जो जितने भी कंटेम्प्रेरी होते हैं उनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर उतना धमाल करती हैं, तो एज एन गुस्सा आता है? नहीं गुस्सा नहीं आता है. आपको ऑब्वियसली लगता है कि यार आई विश माई फिल्म्स आल्सो यू नो आई फिल्म दिस फिल्म डिड वेल, लाइक दावतेज डिडंट डू वेल, सो आई फेल्ट कि यार आई विश दावत हैड डन वेल, यू नो. बट यू ऑलवेज लर्न, लाइक आई सेड यू लर्न फ्रॉम इट कि यू नो व्हाट वर्क्स फॉर यू व्हाट डजंट वर्क फॉर यू. ओके थैंक यू. Hi Pariniti. Hi. Here. Hi. First of all, happy birthday. Thank you. Pariniti, पहले मैं आपसे जानना चाहूँगी, रणवीर सिंह के साथ आप ऑलरेडी काम कर चुकी हैं जी, अली जफर भी हैं, स्पेशली गोविंदा जी के साथ काम करके कैसा लगा? क्या कुछ शॉर्ट्स थे आपके उनके साथ और कितनी मस्ती की उन्होंने आप लोगों के साथ? एक्चुअली मेरा बहुत कम काम था उनके साथ, क्योंकि ऑब्वियसली द थ्री बॉयज आर टुगेदर obviously and I'm Ranveer's love interest in the film, so mera kaam bahut kam tha and I really wanted to work with him more, kyunki wo really ek school hai, matlab literally jab aap unko dekhte hain kaam pe aap realize karte hain ki aap kitna kam jante hain, you know, he's such a like experienced actor, he knows his work so well, and wo off screen bilkul koi aur baat kar rahe hote hain aur ekdam se hum bolte hain okay shot ready and he immediately changes and goes and gives the shot, so it's so cool to see him. I really want to do another film with him just so that I have more work with him. Hello. And he's brilliant in this film. He's amazing. Pariniti, aapne Govinda ji ke sath dance bhi kiya hai is film mein. Bataiye kitne nervous the because he's known as one of the best dancers in Bollywood. Meri actually bahut zyada phat rahi thi kyunki ek to dance karna aapko hamesha you know lagta hai ki I hope you dance well, but because Govinda sir was in the same frame I felt like, and वो गोविंदा सर का पोर्शन शूट हो चुका था, सो जिस दिन मेरा शूट आया था तो वो ऑल बोल रहे थे कि यू नो ही इज़ रियली डन वेल, यू बेटर डांस वेल, तो ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा प्रेशर था, सो आई ट्राइड एंड अभी तक पीपल आर सेइंग दैट आई हैव मैनेज्ड टू कीप माय रेपुटेशन इंटैक्ट, बट या आई वाज वेरी वेरी नर्वस, आई वाज वेरी नर्वस.
परिणीति ये सवाल आपके लिए यू आर सुपर एक्ट्रेस एवरीवन नोज अबाउट यू यू आर सुपर एक्ट्रेस एवरीवन नोज अबाउट यू दिन मैं आपको ढूंढूंगी इट्स ओके एज वेल एज यू कैन हियर मी ओके पीछे से कहीं से आ हाथ ऊपर कीजिए कहीं पे कुछ तो हेलो सर यस You are superb actress, everyone knows it. Thank you, लेकिन thank you. गोविंदा जैसे दिग्गज कलाकार और रणवीर अपनी एक पहचान बना चुके हैं और यकीनन आप भी बना चुकी हैं आपके लिए क्या रह जाता है फिल्म में करने के लिए हालांकि फिल्म में सारा लफड़ा आपकी वजह से है लेकिन फिर भी यू नो फिर भी क्या कितना इंटरेस्टिंग होगा आपका किरदार और कैसे आपने मैनेज किया इतने सारे यू नो सितारों के बीच में खास करके गोविंदा रणवीर जो अपनी एक पहचान बना चुके हैं आई रिपीटिंग माई सेल्फ यू आर अ सुपर्ब एक्ट्रेस Thank you. लेकिन actually I didn't understand your question. My question is इतने सारे दिग्गज सितारों के बीच में आप कहाँ अपने आप को देखती हैं as an you know as a part of the film. दो पूरी फिल्म आपके ऊपर बेस है You're the love interest of रणवीर सिंह पूरी स्टोरी आपकी तरफ घूमती है लेकिन फिर भी ना मैं थोड़ी सी कंफ्यूज हूँ आई होप आई आंसर योर क्वेश्चन करेक्टली कि मैंने हमेशा से ये कहा है कि आई ऑलवेज डू अ फिल्म अगर उसमें यू नो मेरा कुछ इंटरेस्टिंग पार्ट हो या मैं स्टोरी को कुछ यू नो कुछ इनपुट कर पाऊँ सो किल दिल में भी ऐसा ही है इट्स डेफिनेटली अबाउट द फ्रेंडशिप ऑफ अली एंड रणवीर डेफिनेटली भैया जी वी कॉल हिम भैया जी इन द फिल्म भैया जी हैज़ अ ह्यूज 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 पार्ट टू प्ले इन द स्टोरी बट जैसे कि आपने कहा कि मैं देव की लव इंटरेस्ट हूँ तो ऑब्वियसली कुछ तो होगा क्योंकि मैंने फिल्म क्यों करी सो आई होप एक्टर्स एक्टिंग के बल पे मैं कहूँ तो आई थिंक मेरा काम ठीक है इतना बुरा नहीं है आई थिंक इट्स फाइन आई मैनेज टू डू अ गुड जॉब आई मैनेज टू लुक डिफरेंट फॉर श्योर एंड एज फार एज द स्टोरी इज कंसर्न आई हैव अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट टू प्ले तो आई डोंट थिंक आई वॉज ट्राइंग टू डू एनीथिंग द स्टोरी वॉज लैंडिंग एवरीथिंग टू मी पोस्ट दावत इश्क अगर हम किल दिल की बात करें म्यूजिक को काफी सराहा जा रहा है प्रोमो को काफी अप्रिशिएट किया जा रहा है जी कितना इंपॉर्टेंट यकीनन हर फिल्म इंपॉर्टेंट होती है रिलीज के बाद कि वो हिट होनी चाहिए लेकिन परिणीति के लिए किल दिल का पोस्ट दावत इश्क चलना कितना जरूरी है कमर्शियली दावत से कुछ लेना देना नहीं है अगर ये मेरी पहली पिक्चर भी होती तो मेरी एक्सपेक्टेशंस किल दिल से वही होती क्योंकि डेफिनेटली ये बहुत मेरे लिए बहुत अलग फिल्म है आई डोंट थिंक आपने मुझे इस रूप में देखा है पहले किसी फिल्म में तो वो मेरे लिए काम करना बहुत इम्पॉर्टेंट है ऑल्सो इट्स अ फुल ऑन कमर्शियल एक्शन ऑल्सो अ रोमांटिक फिल्म सो इट्स वेरी डिफरेंट इट्स नॉट अ स्मॉल टाउन रूटेड स्टोरी यू नो विच इज़ यू नो ओनली परफॉर्मेंस बेस्ड और इज अ पर्टिकुलर मिल्यू दैट्स नॉट द नेचर ऑफ दिस फिल्म सो मेरे लिए वो चलना बहुत जरूरी है ये देखने के लिए कि यू नो कैन आई बी पार्ट ऑफ सच फिल्म्स परिणीति हाय हाय विश यू वेरी हैप्पी थैंक यू आई वांट टू नो लाइक टिल टुडे व्हाट बर्थडे गिफ्ट यू गेट द बेस्ट टिल टुडे बेस्ट बर्थडे गिफ्ट एवर यार आई हैव गॉट ग्रेट गिफ्ट्स आई स्वेयर टू गॉड क्योंकि सबको पता है मुझे गिफ्ट्स बहुत पसंद है एंड मैं कभी किसी को नहीं बोलती कि प्लीज गिफ्ट्स मत दो मैं हमेशा कहती हूँ यू बेटर कम विद अ गिफ्ट सो मेरे टच में मुझे बहुत अच्छे अच्छे गिफ्ट्स मिलते हैं नो यार आई हैव गॉट मेनी थिंग्स आई हैव गॉट सम गिफ्ट्स इट्स अ सीक्रेट आई कांट से बट दे आर लवली यस्टरडे आल्सो आई गॉट एन ऑसम गिफ्ट You're looking very beautiful today. Thank you. Glow. Only today he is here. Yeah. Thank you. I'm trying to lose weight. Okay. Yeah. The secret of your glow, is it love or dove? Love or? Dove. He's really... It's only Nivea. You should know this. It's not dove. The secret of my glow is Nivea. No, it's not love for sure. Because I haven't found love. But I'm happy. Birthdays are really exciting for me. If I wasn't working, like I would be screaming somewhere. And it's always been like that. Like I count down 1 month before. I tell everybody it's my birthday. I'll announce it on Twitter. I'll say it everywhere. You better wish me on my birthday. So birthdays are very big for me. So just that. I think I'm just very happy. Hi, Pariniti. Yes. Hi. Happy birthday or a birthday? Birthday. What is birthday? Okay. Backside is it. Okay, listen. Being a Yash Raj heroine. It's happy birthday. Yeah. Being a Yash Raj heroine with the 4-5 films you've done, are you not looking forward to wear chiffon sari and leave your hair? And why not requesting Adi to
shoot you that. Request Adi to do this. Yeah, yeah, it's not his fault. I always choose the scripts that don't allow me to wear a chiffon sari. So it's, I guess it's my fault that I haven't worn a chiffon sari yet. But definitely looking forward to it. I would love to do it one day. Like, I really want to do an out and out commercial film, you know, with like 20 songs in it and the hero running for me and me crying for the hero. I want to do all of that. I will do it. I will do it. Diwali ka mauka hai, sab log khushiyan mana rahe hain, lekin Jammu Kashmir mein jo floods aaye the, uske baad wahan log kafi udaas hai. Wahan ke logon ke liye aap kuch message dena chahti hain, aur in fact Narendra Modi bhi kal ja rahe hain unke saath Diwali manane. So if you would give any message for those people. I have actually done a small bit from